નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો દવે ક્લાસીસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે વિદ્યાર્થી મિત્રો એકમ કસોટી ધોરણ પાંચ વિષય છે હિન્દી જેની તારીખ છે પાંચ દસ બે હજાર ચોવીસ અને કુલ ગુણ રહેશે પચીસ તો આપણે પ્રશ્નોની શરૂઆત કરીએ પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર દઈએ ગયેલ વિકલ્પ મેસેજ ચૂંટણી લીખીએ कुल गुण से पांच पहलू मुफ्त में मुसाफरी करने के लिए किस साधन का उपयोग करेंगे तो जवाब सी आड़ी बीजो सचमुच में बाघ आने पर लोग नहीं आए तो चरवाह क्या करने लगा तो जवाब आसे सी रोने लगा त्रीजो भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन सा है तो जवाब सैनिक प्रश्न चार एक विशेष प्रकार का बंदर जिसका मुंह काला तथा पूछ लंबी होती है तो जवाब ए लंगूर आज वह जगह जहां पक्षी देखने के लिए रखे जाते हैं तो जवाब आवसे बी चिड़ियाघर प्रश्न में कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए कुल गुण से पाँच एम पहलू बड़ा हो के देश का खाली जगह बनूंगा तो जवाब सहारा बीजो धरती पे खाली जगह ना पाएंगे जन्म तो जवाब आसे पापी त्रीजो नन्हा मुन्हा राही हो देश का खाली जगह हो तो जवाब आसे सिपाही चौथों चरवाहा अपना गुजारा खाली जगह से करता था तो जवाब भेड़ बकरियों पांच लंगूर का मुंह खाली जगह होता है तो जवाब आवश्य काला प्रश्न त्रो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए किन्ही पांच अने गुण रह से पांच एम पहलो चार से अधिक पहियों वाले साधन बताओ तो जवाब आ ट्रक बस बीजो नन्हा राही सबको क्या सिखाएगा तो जवाब ननहार रा सभी को प्यार से व्यवहार करना सिखाएगा त्रीजों चरवाहे को नुकसान क्यों झेलना पड़ा तो जवाब आसे चरवाहे को अपनी बुरी आदत के कारण नुकसान झेलना पड़ा चौथों गीता ने किसे पत्थर बताया तो जवाब आसे गीता ने कछुए को पत्थर बताया पांच चिड़ियाघर की सैर कौन कौन सॉरी चिड़ियाघर की सैर करने कौन कौन आए थे तो जवाब आव से चिड़ियाघर की सैर कर सैर के लिए गीता और उसके दादाजी आए थे दुनिया की आँखों का तारा कौन बनेगा तो जवाब से नन्हा मुन्हा दुनिया की आँखों का तारा बनेगा साथ चरवाहा दूसरी बार चिल्लाया तो मदद के लिए कौन आया तो जवाब आसे वहा दूसरी बार चिल्लाया तो मदद के लिए कोई नहीं आया प्रश्न चार गुजराती में अनुवाद कीजिए पहलू मनोज के घर साइकिल खड़ी है तो जवाब आसे मनोज न घरे साइकिल उभी छे बीजो टांगे में बैठने का मजा आता है તો જવાબ આવશે ઘોડા ગાડીમાં બેસવાની મજા આવે છે ત્રીજો મંદિર મે ફૂલ ચડાયે જાતે હે તો જવાબ આવશે મંદિર માં ફૂલ ચડાવાય છે ચોથું હમારે દેશ કા નામ ભારત હે તો જવાબ આવશે આપણા દેશ નો નામ ભારત છે પાંચ વચ્ચે રાસ્તે પર બિના ડરે ચલ પાંગે તો જ પ્રશ્ન પાંચ નીચે દઈ ગયે ચિત્ર કે આધાર પાંચ સાત વાક્ય લીખીએ અને તેના કુલગુણ રહેશે પાંચ તો અહીંયા જે ચિત્ર આપ્યું છે તેને તમારે ધ્યાનથી જોવાનું છે सात वाक्यों तो चित्र में पेड़ और पौधे दिखाई दे रहे हैं हरी घास भी है दूर दूर तीन पहाड़ खड़े हैं ऊपर खुला आकाश दिख रहा है एक फिसलन पट्टी है फिसलन पट्टी की दूसरी और सीढ़ी है फिसलन पट्टी के ऊपर से लड़की फिसल रही है फिसलन पट्टी के पास एक लड़का खड़ा है दोनों भाई बहन खुश है तो विद्यार्थी मित्रों आज હતું તમારો હિન્દી નો પેપર હિન્દી પેપર નો સોલ્યુશન તો તમને બધાને જ બેસ્ટ ઓફ લક જો વિડિયો પસંદ આવે તો વિડિયોને લાઈક કરો ચેનલને સબ્સ્ક્રાઇબ કરો અને વિડિયોને વધુમાં વધુ શેર કરો થેન્ક યુ